दोस्तों, ये माँ अपने ही बच्चे के कोल्ड ड्रिंक में जहर मिला रही होती है। तभी ये सब करते बच्चा देख लेता है। फिर ये बेटा को आवाज लगाती है कि जूस पीने का टाइम हो गया, जल्दी आ जाओ। तब इसका बेटा आ जाता है। फिर ये जहर वाला कोल्ड ड्रिंक पीने दे देती है और ये इधर कुछ करने लगती है। उतने में इसका बेटा ग्लास को बदल देता है। फिर ये कहती है पी लो बेटा। उसके बाद ये पीने लगता है। तो माँ हंस के कहती है मैं थोड़ी देर में आती हूँ। और ये अपने बॉयफ्रेंड के पास आके बोलती है जिस पल का मैं वेट कर रही थी, आज वो टाइम आ ही गया। इधर ये नौकर सब कुछ सुन लेता है और ये आके बच्चे को सारी बात बोल देता है। फिर ये बॉयफ्रेंड को कहती है अब मैं सारी प्रॉपर्टी का मालकिन मैं बनूंगी। तब बॉयफ्रेंड कहता है चलो अंदर जाके देखते हैं क्या हुआ है बच्चे को। जैसे ये दोनों अंदर आता है तो ये बच्चा जान के सोया हुआ रहता है। फिर ये दोनों खुशी में जहर वाला ड्रिंक पीने लगता है। अब दोनों के साथ आगे जो हुआ, थोड़ी देर में बच्चा उठ जाता है। उसके बाद ये दोनों को ही सिर में चक्कर आने लगता है।